हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं पीके एम्पलीफायर मॉडिफिकेशन। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए 6 इंच के वूफर लेकर आया हूँ, जो कि फ्रेंड्स मेरे सेल्फ मेड वूफर है। फ्रेंड्स, जो कि मैंने इनमें मटेरियल यूज़ करा है फ्रेंड्स, वो भी काफ़ी बेस्ट क्वालिटी का यूज़ करा है। फ्रेंड्स, जो कि आपको मैं इनकी स्पेसिफिकेशन बताता हूँ कि मैंने क्या क्या चीज़ यूज़ करी है। फ्रेंड्स, जो कि मैंने कोन यूज़ करा है वो भी काफ़ी बेस्ट कोन यूज़ करा है, वाटरप्रूफ कोन में रहने वाला ये वूफर। फ्रेंड्स, जो कि पैरी है इसकी वो भी रबर पैरी है, जिससे फ्रेंड बिल्कुल भी आपका वूफर बिल्कुल भी आपका अगर पानी लग जाता है तो आपका वूफर बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने का। और फ्रेंड्स, जो कि आप स्पाइडर की क्वालिटी देख सकते हैं, ये फ्रेंड्स बेस्ट क्वालिटी की सबसे बेस्ट स्पाइडर है। बाकी आप टर्मिनल्स देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, कोई एक्स्ट्रा ग्लू यूज़ नहीं करा, देख सकते हैं फिनिशिंग। फ्रेंड्स, इसमें 90-70 की मैग्नेट है, देख सकते हैं आप। बाकी फ्रेंड्स, मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी करके दिखलाऊंगा, देख सकते हैं फ्रेंड्स। काफ़ी बेस्ट क्वालिटी रहने वाली है स्पीकर की। फ्रेंड्स, पंची बेस एकदम मस्त देगा, देख सकते हैं। ये भी देख सकते हैं फ्रेंड्स आउटलुक इसकी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये परचेज़ करना हो तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको बेस्ट प्राइस में अवेलेबल करा दूंगा। फ्रेंड्स, मार्केट में जो प्राइस चलता है फ्रेंड्स, उसी प्राइस में मैं आपको ये अवेलेबल कराऊंगा। लेकिन फ्रेंड्स, जो कि इनकी क्वालिटी रहने वाली है वो काफ़ी बेस्ट क्वालिटी रहने वाली है। फ्रेंड्स, जो कि मैंने इसमें कोयल भी यूज़ करी है वो भी बेस्ट क्वालिटी की कोयल यूज़ करी है, इम्पोर्टेड वॉइस कोयल यूज़ करी है। इसमें 1 इंच की वॉइस कोयल है। फ्रेंड्स, अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं आप मेरे से कांटेक्ट करें, आपको बेस्ट प्राइस में मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, मैं आपको इसकी अभी टेस्टिंग दिखलाता हूँ। А я с фонарем глазом, фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видит лишь раз его довозила всем тем, кто... Jack.